मैं रास्ते से निकल रहा था, एक गाड़ी वाले से इस परिंदे की टक्कर हो गई और ये सड़क पर गिर पड़ा और इसकी टांग टूट गई। तो मैंने क्या किया, इस परिंदे को उठा लिया और गाड़ी में बैठा लिया। तो ये परिंदा अब काफी ठीक हो चुका है। इसकी टांग आप देख पा रहे हैं, ये काफी अच्छी हो गई है। तो आप भी जब सड़क से निकलें, कोई भी घायल पक्षी दिखे तो उसकी मदद जरूर करें, क्योंकि जब आप किसी घायल पक्षी की मदद करते हैं तो इससे आपको भी अच्छा लगेगा और पक्षी को तो नया जीवन मिल जाएगा और आपकी खुशी ही डिप्रेशन मुक्ति का उपाय है। मानो तो मौज है, वरना समस्या तो रोज रोज है।